पपीता चोरी करते हुए हमारे रजत सर। हाँ बोल दीजिए। ये वाला ले पपीता चोर। हाँ ले लो, कोई सा भी ले लो। देखिए तो उस पार वाला बढ़िया पका है। दो तोड़िए ना। दो तोड़ दो इधर वाला। तीन जितना खाएंगे। दो रजत सर हमारे पपीता तोड़ते हुए। रजत सर इधर देखिए, हेलो गाइस, चाय पी लो। पपीता खा लो। विनय सर हमारे हाथ बटाते हुए। दो ले लो, एक आप देख लेना, एक विनय सर को। आओ चले। नहीं तो एक मेरे को दे देना, मेरी अम्मी बहुत खाती है।